दोस्तों ये लड़के तो लेग पीस खा रहे होते हैं, तभी तो ये लड़का ऊपर से रेट डाल देता है। अब तो लड़का कहता है अब देखता हूँ ये रेट वाला लेग पीस कैसे खाते हैं। अब तो लड़का कहता है ये हरामखोर रेट हमारी लेग पीस में कौन डाल दिया है। तभी तो ऊपर देखते हैं, ऊपर तो सिर्फ कौवा दिखा है। अब तो लड़का कहता है अरे ये हरामखोर कौवा ने हमारी पीस खराब कर दी, एक बार मेरे हाथ चढ़ जाए उनकी गर्दन मरोड़ दूंगा। अब तो दूसरा लड़का कहता है अरे बॉस टेंशन क्यों ले रहे हो, ये 2 लेग पीस छुपा के रखे थे। अब तो लड़का फिर से पानी का थैली को लड़के का ऊपर डाल देता है। अब जो हुआ उससे पहले रुक जा बेटे, आज मुझे देखकर अगर अनदेखा किया तो तेरा बुरा समय आ जाएगा। बस एक बार कमेंट में हर हर महादेव लिखकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर, तेरी हर मनोकामना पूरी होगी। अब तो लड़का कहता है यह नायाब कौवा कौन है जो हमारे ऊपर इतना मेहरबान है। तभी तो इधर उधर देखता है। अब तो लड़का पकड़ा जाता है।